इधर लौचिचा दो प्याली चाय खानदानी दौलत दुबे में उड़ाए इधर लौचिचा दो प्याली चाय खानदानी दौलत दुबे में उड़ाए बाहर निकले भाई की बोले भी हम सबको बोलते मियाँ भाई नवाबों की बस्ती शेरों का है नाका गुल्ला पर मेरा है इलाका मलक पेटो या तारमा का हर तरफ मियाँ भाई का डाका अन्ना या लो भाई सबको पिलाते हैं मेरा ही चाय नहीं पीते जी हम शराब भाई आने करे कैसे भाई सुनो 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 मलेश भाई सुबह सुबह होना ना हरी भाई पेट भर के दबे को निकले गुड़ गरम होना भाई इसलिए पब्लिक बोलती हमको मियाँ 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 भाई